शुरू करता हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रम करने वाला है मेरा नाम जाहिद अफजल है और मैं आपको ग्रीन लैंड अकेडमी में खुश आमदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ आप सब बाहर आफियत होंगे आज हम डिजिटल मार्केटिंग मुकम्मल कोर्स के हवाले से अपना तेरवा लेक्चर देखेंगे आज के लेक्चर में हम देखेंगे की कैसे हम कंप्यूटर के की वर्ड की रिसर्च कर सकते हैं कैसे हम जान सकते हैं की उसकी जो वेबसाइट है वो किन की वर्ड के अगेंस्ट रैंक है और इसी के साथ हम हम भी देखेंगे कि कंटेंट क्रिएशन कैसे करते हैं उसको हम मुकम्मल तौर पर देखेंगे चले तो आज के लेक्चर का आगाज करते हैं लेकिन आगाज से पहले मैं आपको बताता चलो तमाम डाउनलोड लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे चलें तो लेक्चर का आगाज करते हैं कंप्यूटर के कीवर्ड की रिसर्च अब देखिए इसके लिए आपने सबसे पहले गूगल पर आना है अब देखिए यहाँ गूगल पर आपने वो कीवर्ड लिखना है जिस पर आप लिखना चाहते हैं जैसा कि मैं ये कीवर्ड लिखा है मैं इसको इंटरप्रेस कर दूंगा अब देखिए यहाँ पर आपको काफी ज्यादा नतज देखने को मिल रहे हैं आपने यहाँ पर देखें ये वेबसाइट है हमने ये देखना है कि ये वेबसाइट इस कीवर्ड पर तो रैंक है और कौन कौन से ऐसे कीवर्ड हैं जिन पर ये वेबसाइट रैंक है तो उन कीवर्ड को देखने के लिए मैं इस पर यहाँ पर क्लिक करता हूँ अब देखिए यहाँ पर क्लिक करने के बाद मैंने इसका ये वाला लिंक कॉपी कर लेना है यहाँ से मैंने कॉपी किया अब मैं गूगल एड्स पर आऊँगा अब देखिए यहाँ पर आपने बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर क्लिक किया कीवर्ड प्लानर पर क्लिक किया और डिस्कवर न्यू कीवर्ड्स पर क्लिक किया अब यहाँ पर आपने स्टार्ट विद आ वेबसाइट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपने वो लिंक पेस्ट कर देना है लिंक पेस्ट करने के बाद आपने यूज़ ऑनली दिस पेज पर क्लिक करना है और यहाँ से आपने लोकेशन को भी अपने हिसाब से सेट कर लेना है करने के बाद आपने गेट रिजल्ट पर क्लिक करना है अब देखिए यहां पर 332 ऐसे कीवर्ड्स आ गए जिस पर ये वाला पेज जो यहाँ पर हमने देखा ये वाला महसूस ब्लॉग रैंक है तो हमने यहां से भी कीवर्ड्स उठाने होते हैं क्योंकि हमने इसी मौजू पर अपना ब्लॉग लिखना है तो अब देखें हमने वो की देखने हैं जो लॉन्ग टेल हो यानी कि ऐसे की चार या चार से ज्यादा अल्फाज पर मुश्तमिल की कीवर्ड्स उठाने हैं अब देखिए यहाँ पर हमने सबसे नीचे आना है देखना है ऐसा कीवर्ड जिस पर हम अपनी वेबसाइट को रिंक कर सकें तो यहाँ पर देखें ये वाला की है हमने इसको यहाँ से कॉपी किया कॉपी करने के बाद दोबारा हमने गूगल पर आए और यहाँ पर सर्च करना है और सर्च ऐसे करना है कि आपने ये एक्सटेंशन को रन ही रहने देना है इसको रन करना है और यहाँ पर आप देखें तो पेज अथॉरिटी पचास है डोमेन अथॉरिटी पचास है जो कि काफ़ी मजबूत है हम नीचे आएंगे देखेंगे यहाँ पर के ट्वेंटी फाइव से नीचे हो तो ये कीवर्ड भी काफ़ी मज़बूत है हम इसको छोड़ देंगे हम मज़ीद नीचे आएंगे यहाँ से मैं इसको पाँच सौ तक ले जाता हूँ और मज़ीद नीचे आता हूँ अब देखिए ये वाला कीवर्ड है हम इसको यहाँ से कॉपी करेंगे और यहाँ पर आए गूगल पर दोबारा इसको चेक करेंगे क्या हमारी वेबसाइट इस कीवर्ड के अगेंस्ट रिंक हो सकती है या नहीं अब देखिए एक्सटेंशन को हमने रन ही रहने देना है और यहाँ पर देखें तो ये भी काफ़ी मज़बूत है यहाँ पर भी और हमें ये कीवर्ड भी काफ़ी मज़बूत देखने को मिल रहा है हम मज़ीद नीचे आएंगे अब देखिए हम इस कीवर्ड को कॉपी करते हैं और यहाँ पर आकर पेस्ट करते हैं अब देखिए यहाँ पर ये वाला कीवर्ड काफी वीक है लेकिन यहाँ पर ये वेबसाइट रैंक है इसका मतलब है हमारी वेबसाइट भी इस कीवर्ड के अगेंस्ट रैंक हो सकती है हम इसको कॉपी करेंगे और यहाँ पर अपनी यानी कि सप्रेड शीट में आएंगे और यहां पर इसको पेस्ट कर देंगे करने के बाद इसका वॉल्यूम भी हम यहां से देख कर लिख लेंगे अब देखिए यहां पर हमने इस तरह कंप्यूटर के कीवर्ड्स की रिसर्च भी करनी है इस तरह कर कर हम काफी ज्यादा कीवर्ड्स को यहाँ पर जमा कर लेंगे अब हमने कंप्यूटर के कीवर्ड रिसर्च को देख लिया अब हम बात करेंगे कंटेंट क्रिएशन के हवाले से कि कंटेंट क्रिएशन क्या है हम कैसे मवाद लिखते हैं हम कैसे चीजें लिखेंगे अब देखिए सबसे पहले मैं इस पेज पर लेकर आता हूँ ये जिस तरह यहाँ पर आपको ब्लॉग देखने को मिल रहा है यहाँ पर आप देखें तो ये एक कंटेंट है ये जिसने भी लिखा है उसने किस तरह लिखा है उस चीज को आपने जरा देखना है सबसे पहले उसने ऊपर टाइटल दिया अब देखिए ये टाइटल उन लोगों के लिए है जो कि अपने वजन को कम करना चाहते लोग इस बात को आपने बड़े गौर से समझना है सबसे पहले उसने यहाँ पर तारीफ लिखी जिस मौजू के बारे में वो लिख रहा है उसने लिखा कि वो क्या है उसके बाद उसने मजीद उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन किया करने के बाद उसने नीचे देखें तो यहाँ पर उसने टेबल सा बना दिया ताकि अगर किसी ने इस बारे में पढ़ना है वो इस बारे में पढ़ ले अगर किसी ने इस बारे में पढ़ना है वो इस बारे में पढ़ ले अब देखिए उसने हाउ वट जैसे अल्फाज का इस्तेमाल किया यानी कि क्रियासिटी क्रिएट की तजस क्रिएट किया यानी कि लोग इस तरह की चीजें सर्च कर रहे होते हैं वहां पर ये ब्लॉग भी सामने आएगा अब देखिए उसने यहाँ पर ये चीज लिखी अब देखिए उसने एक पैराग्राफ बनाया उसमें उसने सिर्फ यही पैराग्राफ डाला उसके बाद देखें उसने मजीद एक पैराग्राफ डाला उसमें ये टैक्स लिखा उसके बाद फिर पैराग्राफ डाला फिर एक टैक्स लिखा अब देखिए इसमें क्या है कि पढ़ने वाले को आसानी होती है वो आसानी से पढ़ सकता है और इस तरह की वेबसाइट रैंक भी जल्दी होती हैं तो इसी तरह उसने देखें फिर हेडिंग का इस्तेमाल किया एच टू यानी कि हेडिंग टू को इस्तेमाल करना है अब देखिए यहाँ पर उसने हेडिंग का फिर इस्तेमाल किया फिर उसने उसी तरह लिखा एक पैराग्राफ लिखा फिर दूसरा पैराग्राफ शुरू कर दिया फिर तीसरा कर दिया इन तीनों को अगट्ठा उसने नहीं लिखा इस चीज़ को आपने भी नोट कर लेना है आपने भी इनको अगट्ठा नहीं लिखना फिर उसने देखें एक नया मौजू शुरू हुआ उसने मज़ीद ऐसा किया कि दोबारा हेडिंग बना ली दोबारा बना ली अब देखिए यहाँ पर उसने, बिल्कुल वैसे ही दिया कि उसने जो मालूम भी प्रोवाइड कर दिया कि कोई भी बंदा इस जगह क्लिक करे वो उस लिंक पर जाकर देख सकता है जहाँ से मैंने ये मालूम उठाई है उसके बाद मजीद उसने फिर वैसे ही किया यानी के पैराग्राफ बनाए तो यहाँ पर देखे अब उसने तस्वीर का इस्तेमाल किया अब देखिये जहाँ पर तस्वीर की जरूरत है आपने भी वहां पर तस्वीर का इस्तेमाल करना है काफी सारी वेबसाइट्स हैं जहां से आप तस्वीर वगैरह उठा सकते हैं जो कि कॉपीराइट नहीं आता है तो अब देखिए यहां पर उसने बिल्कुल वैसे ही किया जहां पर फिर उसने हेडिंग डाल दी अब ये हैडिंग थ्री है यानी कि उसने इसी चीज को अब देखिए ये हेडिंग टू थी उसने मजीद इसको एक्सप्लेन करना था तो उसने हेडिंग थ्री का इस्तेमाल किया इस बार क्योंकि ये इसके अंडर थी अब देखें अगर मैं यहाँ पर टाइटल दिखाऊँ तो ये एच वन है यानी कि हेडिंग वन और इससे छोटी जो है वो हेडिंग टू है उसने हेडिंग टू का इस्तेमाल किया और इसी तरह अगर हम बात करें यहाँ पर तो इसके अंडर भी उसने कुछ चीज़ें लिखनी थी उनको हाईलाइट करना था उसने हेडिंग थ्री का इस्तेमाल किया आपने भी बिल्कुल इसी तरह करना है और जहाँ पर ज़रूरत है तस्वीरों की आपने वहाँ पर तस्वीर लगानी है अब सबसे आखिर में उसने समरी लिखा यानी कि उसने यहाँ पर लिखा कि आपने जितना भी कुछ पढ़ा है वो किस बारे में था उसको मुख्तसर अल्फाज में उसने आखिर में बयान कर दिया ताकि लोगों को पता हो कि क्या चीज मैंने लिखी है तो ये कुछ चीजें थी जिनको आपने गौर से समझना है इसको कहते हैं कंटेंट तो ये कंटेंट है इसमें जितने भी उसने अल्फाज इस्तेमाल किए उसने बिल्कुल इसी तरह रिसर्च की होगी उनके अल्फाज तमाम उसने यहाँ पर लिस्ट बनाई होगी काफी ज्यादा वेबसाइट के उन तमाम अल्फाज को उसने अपने अल्फाज में यहाँ पर इस्तेमाल किया होगा जैसा कि यहाँ पर उसने इस्तेमाल कर दिया इस तरह के मौजुआत तो इसको कहते हैं कंटेंट तो आप यकीन समझ गए कि एक ब्लॉग एक कंटेंट वेबसाइट के लिए क्या होता है अब हम बात करेंगे कि हम ख्याल कैसे पैदा करेंगे कैसे हम आइडियाज अपने जहन में लाएंगे कि हम किस मौजू में लिखें किस मौजू पर लिखें तो ये चीज हम समझेंगे अब अब देखिए इसको समझने के लिए आप जरा पर आए तो इसके पास मौजू था ये वाला कि बेनिफिट्स ऑफ यूजिंग हनी फॉर वेट लॉस अब देखिए यहाँ पर हम आए गूगल पर आपने सबसे पहले आना है आप किस बारे में लिखना चाहते हैं आप वो चीज लिखेंगे यहाँ पर अब देखिए मैंने लिखा वाई हनी इज अब यहाँ पर गूगल मुझे कुछ चीज़ें सजेस्ट कर रहा है ये वो चीज़ें हैं जो लोग सर्च कर रहे हैं यहाँ से मैं आइडिया उठा सकता हूँ एक तो है गूगल आपने इस तरह यहाँ से कोई भी आइडिया उठा लेना है जिसको आपने टाइटल बनाना है और उस पर आपने फिर लिखना है एक तो तरीका का ये है दूसरा तरीका का ये है कि आप यूट्यूब पर चले जाएँ यहाँ पर आप आएँ अब देखिए यहाँ पर YouTube पर भी आपने बिल्कुल वैसे ही करना है जैसे कि हमने Google पर किया था यहाँ पर आपने वैसे ही लिखना है देखिए मैंने लिखा वाई इज यहाँ पर काफी ज्यादा चीजें आ गई यहाँ से आप आइडिया ले सकते हैं कि आपको कौन सा टाइटल रखना है तो आपने भी वही टाइटल रखना है और फिर उसी के ऊपर आपने लिखना है अब यकीन आप इस चीज को समझ गए होंगे कि आपने आइडिया अपने जहन में कैसे लाना है अब देखिए यहाँ पर उसने काफी ज्यादा ऐसे की हमें दिखा दिए जिनको हम टाइटल बना सकते हैं जिस पर हम कोई भी बड़ी सी तहरीर लिख सकते हैं और ये वो तमाम चीजें हैं जो लोग सर्च कर रहे हैं अब हमारे पास कीवर्ड्स भी आ गए हमने कंप्यूटर के कीवर्ड्स भी उठा लिए हमने वैसे भी कीवर्ड्स की रिसर्च कर कर उनको उठा लिया अब हमारे पास ये भी हमें समझ आ गया कि हमारे मवाद वगैरह जो कंटेंट है वो कैसे होता है कैसे हमने लिखना है और हमारे पास एक आइडिया भी आ गया यानी कि हमने एक मौजू को भी समझ लिया कि हमने मौजू कैसे तलाश करना है किस पर लिखे तो वो हमने आइडिया भी ले लिया गूगल और यूट्यूब से अब बात आ जाती है कंटेंट बनाने की हम कंटेंट कैसे बनाएंगे अब देखिए सबसे पहले आप वर्डप्रेस डैशबोर्ड में लॉगिन हो जाएंगे और वहाँ पर क्रिएट पोस्ट पर क्लिक कर, कर आपने पोस्ट को लिखना शुरू करना है जैसा कि देखें यहाँ पर मैं पहले से लिखा हुआ दिखाई देगा उसकी वजह यह है कि ये आपको पता है कि आपने कौन से एक मौजू पर लिखना है और कौन से अल्फाज आपने इस्तेमाल करने हैं लेकिन लिखना कैसे है उस चीज को आप जरा गौर से समझिए अब देखिए सबसे पहले यहाँ पर ये यह टाइटल है अब टाइटल आपने भी इसी तरह लिखना है उसके बाद देखें आप जो भी चीजें लिखेंगे कोशिश करनी है आपने आपने कि उनको पैराग्राफ में लिखना है यानी कि जैसे कि अगर आप देखें तो ये एक पैराग्राफ है उसके बाद ये दूसरा पैराग्राफ है मैंने ऐसा हरगिज नहीं किया कि इसके नीचे ही यानी कि इसी पैराग्राफ में ये वाली लाइन भी डाल दू बिल्कुल इसी तरह अब तीसरा पैराग्राफ मैंने क्रिएट किया और चौथा इसी तरह यहाँ पर तस्वीर की जरूरत थी मैंने तस्वीर को शामिल कर दिया अब देखिए यहाँ पर मैंने हेडिंग का इस्तेमाल किया और हेडिंग कौन सी की एच टू देखिये पहली जो हेडिंग होती है ना ये ये वाला टाइटल होता है है हेडिंग हेडिंग वन टॉप पर जो पहली होती उसके बाद आपने जो भी हेडिंग का इस्तेमाल करना है उसको आपने एच टू रखना है अगर मैं एच टू में एक और हेडिंग इस्तेमाल करना चाहता मिसाल के तौर पर यहाँ पर ये मैं हेडिंग एक और इस्तेमाल करना चाहता था तो इसको मैं हमेशा यहाँ पर देखें हेडिंग और यहाँ से मैं इसको हैडिंग थ्री रखता उसकी वजह यह है कि ये वाला जो है ये वाली चीज ये इस हैडिंग टू के नीचे आई है तो आपने भी बिल्कुल इसी तरह करना है जो टाइटल है वो हैडिंग वन है उसके बाद अगर कोई हेडिंग आती है तो उसको आपने एच टू में रखना है और अगर मैं इसको यहाँ से रिमूव करता हूँ अब देखें फिर मैं यहाँ पर देखें एक पैराग्राफ बनाया उसको हमने लिखा इसी तरह अगर मैं इस लाइन को भी इसी के साथ जोड़ देता तो वो अच्छा ना होता तो आपने भी हमेशा याद रखना है आपने अगर पैराग्राफ में चीजें लिखनी है एक एक पैराग्राफ के हिसाब से और इस चीज का फायदा ये होता है कि आपकी वेबसाइट रीडेबल होती है कोई भी बंदा आसानी से उसको पढ़ भी सकता है और गूगल भी उसको अच्छे से रिंक कर देता है अब देखिए यहाँ पर एक चीज आपको देखने को मिलेगी वो है यहाँ पर लिंक यहाँ पर मैंने एक लिंक भी डाला है जहां से ये मालूम मैंने उठाई है अगर आप कोई गवर्नमेंट की वेबसाइट है जहाँ से आपने मालूम उठाई है आप कोई यानी के सोर्स देना चाहते हैं कि वहां से मैंने ये मालूम उठाई है तो आपने वो लिंक लाजमी देना है जहां पर भी आप कोई मालूम इस्तेमाल करें और कहां से आपने वो मालूम इस्तेमाल की कोई गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट हो सकती है तो आपने उसका लिंक भी लाजमी देना है अब देखिये यहाँ पर वो तमाम चीजें मैंने की जो की करनी चाहिए थी अब देखिये यहाँ पर कुछ टाइप्स के नाम मैंने लिखने थे तो उनको मैंने क्या किया यहाँ पर आप देख सकते हैं उनको मैंने बुलेट पॉइंट्स में लिख दिया ताकि लोगों को पढ़ने में आसानी हो अगर मैं यहाँ पर एक लाइन में इनको लिख देता एक दो तीन कारकर तो वो अच्छा ना लगता और वो उससे ये पता चलता है कि मेरा ब्लॉग प्रोफेशनल नहीं है तो इस चीज़ को आपने समझना है अगर किसी जगह आपने टाइप्स वगैरह लिखनी है तो उस जगह आपने बुलेट पॉइंट्स का इस्तेमाल करना है आप नंबर्स का इस्तेमाल भी कर सकते हैं लेकिन कभी भी एक लाइन में नहीं लिखना यानी कि यहाँ पर मैं कामा डालता फिर यहाँ पर आगे लिखता फिर कामा डालता यहाँ पर इस तरह नहीं आपने लिखना है तो ये चीज भी आपने कहीं पर लिख कर अपने पास रख लेनी है इन चीजों को आपने एहतियात से देखना है उसके बाद देखिए यहाँ पर फिर मैंने एक पैराग्राफ फिर मैंने दूसरी जगह दूसरा लाइन थी तो उसको दूसरा पैराग्राफ डाला अब देखिए अगर मैं इसी के नीचे एक और पैराग्राफ डाल सकता था यानी कि अगर मैं देखें यहाँ पर शिफ्ट और इंटर का प्रेस किया तो यहीं पर देखें उसी पैराग्राफ के नीचे मैं लिख सकता था लेकिन ऐसा मैंने नहीं किया उसकी वजह यह है कि मैंने एक नया पैराग्राफ क्रिएट किया आपने भी ऐसा ही करना है आप जब इंटर दबाएंगे तो एक नया पैराग्राफ क्रिएट हो जाएगा जो कि देखें जैसे कि ये है ना ये एक अलग पैराग्राफ है ये अलग पैराग्राफ है तो आपने भी इस चीज का ध्यान रखना है अब देखिए फिर से एक हेडिंग आई उसको मैंने H2 रखा क्योंकि ये हेडिंग टाइटल के नीचे आ रही है अगर इस हेडिंग के नीचे भी कोई हेडिंग आती तो मैं उसको H3 रखता और H3 के अंडर भी अगर कोई हेडिंग आती तो उसको मैं H4 रखता तो आपने भी इस चीज़ों इन चीज़ों को देखना है उसके बाद देखें आपने वो तमाम कीवर्ड्स का इस्तेमाल करना है जिनको आपने रिसर्च की जिन पर सब चीज़ें करने के बाद आपने लिंक्स वगैरह भी देने हैं जहाँ से आप मालूम उठाएंगे और आखिर में आपने एक समरी एक मुख्तर सा खुलासा लिखना है कि आपने जितनी भी चीजें लिखी वो किस बारे में लिखी वो किस बारे में थी वो तमाम चीजें आपने यहाँ पर लिखनी है समरी में तो आपने इस तरह एक अच्छा ब्लॉग लिखना है अब यकीनन आप कोई भी ब्लॉग यहाँ से लिख सकेंगे तो आपने करना ये है कि आपने भी बिल्कुल इसी तरह कीवर्ड्स वगैरह की रिसर्च करनी है बिल्कुल इसी तरह आपने कोई मौजू वगैरह का आइडिया जहन में लाना है यूट्यूब और गूगल की मदद से और फिर उस पर आपने लिखना है और ऐसे लिखना है कि जो भी आपने कीवर्ड्स वर्ड्स यहाँ पर रिसर्च किए होंगे उन सब का आपने इस्तेमाल करना है ये आपकी असाइनमेंट है तो उम्मीद है आप ये काम करेंगे तो चलें आज के लेक्चर का यहाँ पर अहताम करते हैं मिलते हैं अगले लेक्चर में तब तक के लिए खुदा हाफिज़ अल्लाह ने